सब्सक्राइब कीजिए जड़ी बूटी परिचय चैनल को और बेल आइकन को दबाइए आयुर्वेदिक देसी जड़ी बूटियों के बारे में सभी जानकारी पाने के लिए। इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक और शेयर जरूर करें। नमस्कार दोस्तों, जड़ी बूटी परिचय चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक और वनौषधि गाजुबा या जिसको और भी कई सारे नामों से जानते हैं, जो आगे हम आपको डिटेल से बताएंगे, उसके बारे में हम आपको विस्तार से बताने वाले हैं। दोस्तों, इसका नाम गाजुबा तो साधारण इसको बोलते ही हैं, साथ ही साथ इसको और भी कई सारे नामों से जानते हैं। जैसे इसको लिशान के नाम से जानते हैं, अलसूर के नाम से इसको जानते हैं, बंगाली में गावजुबा के नाम से जानते हैं, गाजुबा या गावजुबा के नाम से भी इसको जाना जाता है, ब्रैक्टाइम इटियम के नाम से भी इसको जानते हैं। इसके अलावा एकिकम के नाम से इसको जानते हैं, और भी कई सारे नाम इसके हो सकते हैं जो इलाकों के हिसाब से अलग अलग होते हैं। आप इसको किस नाम से जानते हैं या आपने कभी इसका प्रयोग किया है, तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइए, ताकि और भी जानकारी लोगों तक पहुँचे। तो चलिए हम आपको इसकी पहचान करा देते हैं, और इसका जो कौन सा हिस्सा आप इसका प्रयोग करते हैं वो भी हम आपको इसको बताते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये जो गाजुबा है इसमें ज़्यादातर तो अच्छा होता है कि जितना आप इसके पत्ते जो आप देख रहे हैं, ये पत्ते जितना ज़्यादा प्रयोग करेंगे तो उतना ज़्यादा अच्छा है। लेकिन ये बिल्कुल इस तरीके से बाज़ार में नहीं उपलब्ध होता। इसमें बहुत सारे डंठल या जो कूड़ा करकट होता है वो इसमें आता है। जैसा कि इसमें भी देख सकते हैं, पत्ते में एक तुनका इसमें आया हुआ है, और भी जो आप यहाँ पर देख रहे हैं बहुत ही साफ़ किया हुआ है, तब जाके ऐसा होता है। इसमें बहुत सारे कंकर पत्थर या जो है इसकी टहनी वगैरह और भी बहुत सारा कुबाड़ इसमें आता है, जो साफ़ करके ही प्रयोग करना होता है। इसके अलावा इसमें कई सारे इसके बने बनाए जो माजून होते हैं वे भी इसके आते हैं, और शरबत वगैरह जो भी इसके और भी अन्य औषधियाँ बाज़ार में तैयार आती हैं। इसके अगर स्वभाव की बात करें तो वह गर्म इसका स्वभाव होता है, ये प्रथम दर्जे में होता है। इसकी मात्रा की बात करें तो 5 से 6 ग्राम तक इसको लिया जा सकता है। ये आयु और रोग के अनुसार भी अलग अलग हो सकता है, और चिकित्सक के परामर्श अनुसार भी इसको लिया जा सकता है। बात करें इसके रोगों के हिसाब से आप इसको कैसे प्रयोग करेंगे, तो दोस्तों, जब भी आप इसको खाने में प्रयोग करना होता है तो ये जो पत्ते आप देख रहे हैं, इसी तरीके से आप इसको छांट करके अच्छे से साफ करके इसको बारीक पाउडर करके इसको जो है पानी में पका करके आप इसको ले सकते हैं। या फिर इसका एक तरीका ये भी होता है कि इसको जो है माजून बना करके आप इसको ले सकते हैं। इसके जो प्रभाव होता है वो नज़ला, जुखाम, खांसी में बहुत अच्छा काम करता है। गाजुबा के पत्तों को जो है 6 ग्राम लेकर के 30 ग्राम पानी में भिगो करके अगर इसको उबाल करके छान कर इसको जो है थोड़ा अगर शुगर नहीं है तो इसमें चीनी डाल सकते हैं, इसको देते हैं तो ये नज़ला और जुखाम में बहुत अच्छा काम करता है। जोशांदे में जो प्रयोग होते हैं 6-7 दवाइयाँ, उनमें से ये भी एक है। जोशांदे की भी मैं आपको अगली वीडियो में इस जोशांदे के पूरे जो 7 आइटम होते हैं वो भी बताऊंगा, और उसको दिखाऊंगा कि आप उसको जोशांदे के रूप में अगर लेना चाहते हैं तो कैसे आप इसको ले सकते हैं और कैसे उसको बना सकते हैं। बात करें इसके और लाभों के बारे में, तो इसका जो छाती से संबंधित रोगों में इसका विशेष रूप से प्रभाव होता है। छाती रोगों में इसका प्रभाव बहुत जल्दी होता है, जिसमें कफ अगर निकलता रहता है, प्यास को यह बुझाता है। इसके अलावा मस्तिष्क व दिल को ये शक्ति देता है। ये जैसे खमीरा गाजुबा अम्बरी आता है, एक माजून तैयार आता है यूनानी में, वो दिल और दिमाग के लिए आता है, और उसी तरीके से ये भी काम करता है। खमीरा गाजुबा अम्बरी अगर आप लेना चाहते हैं तो 5-5 ग्राम सुबह शाम ले सकते हैं। अगर आप इसको अकेले इसको ऐसे ही प्रयोग करना चाहते हैं तो आप इसको ऐसे भी प्रयोग कर सकते हैं। ये नज़ला, जुखाम, खांसी में तो काम करता ही है, साथ ही साथ श्वास रोगों में भी ये बहुत अच्छा काम करता है, जिसके कारण जो है जिन लोगों को
खुश्की बनी रहती है या छाती में खुश्की बनी रहती है, प्यास हमेशा लगती रहती है, जिनके गले में दर्द रहता है, ऐसे लोग इसका प्रयोग कर सकते हैं। कफ रोगों को ये बहुत ही जल्दी, और जिन लोगों को ये कफ प्रकृति होती है उसमें ये बहुत ही अच्छा काम करता है। ये एक प्रकार से रक्त शोधक भी है, ये आपके रक्त को शुद्ध करता है और आपके शरीर से गंदगी को बाहर निकालने में भी मदद करता है। इसका जो स्वाद होता है वो थोड़ा कड़वा व कशीला सा होता है, कुछ फीकापन पे इस तरीके से इसका स्वाद होता है। इसके फूल और ये पत्ते ये सभी काम आते हैं। जिसके जो फूल होते हैं गुले गाजवा के नाम से मार्केट में आते हैं, उसके बारे में भी हम आपको जल्दी ही उसकी डिटेल्स से बताएंगे, उनके गुणों और उपयोग के बारे में। बात करें इसकी मात्रा की तो इसको जो है 3 ग्राम से 6 ग्राम तक या 5 ग्राम से 6 ग्राम तक, 6 ग्राम इसकी मैक्सिमम खुराक होती है और इससे कम जो है आयु और रोग के हिसाब से इसको ले सकते हैं। जिन लोगों को श्वास से संबंधित समस्याएं हैं उनके लिए एक नुस्खा मैं बता रहा हूं, आप उसको नोट कर लीजिए। अगर आप उसका प्रयोग करते हैं तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आप ले पाएंगे। उसमें है गाजुबा, मुलेठी छिली हुई होनी चाहिए। इसके अलावा जूफा और परोसियावसान, जिसे हंसराज भी बोलते हैं, इन सभी को जो है 3-3 ग्राम लेकर के इसके साथ इसमें उन्नाब के 7 दाना मिला लीजिए। लहसोड़े, जिसको निसोड़े भी बोलते हैं, या सपिस्ता जिसको बोलते हैं, उसके दाने 9। अंजीर 3 नग। इन सब का जो है जोशंदा बना करके इन सभी को एक जगह दरदरा करके इसको 400 ग्राम पानी में पकाकर जब 100 ग्राम रह जाए तो उसको उतार के छान लीजिए और साफ़ करके उसे जो है उसमें खमीरा बनफसा 5 ग्राम मिलाइए और उसको पिला दीजिए। ऐसा आपको जो है दिन में 2 बार करना है। अगर आप इसका प्रयोग लगातार कुछ दिन करते हैं तो ये श्वास रोगों में, श्वास से संबंधित जो रोग होते हैं, छाती से संबंधित जो रोग होते हैं, उन सभी में बहुत अच्छा काम करता है। तो ये थी जानकारी गाजुबा के बारे में। आपको जानकारी कैसी लगी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। ऐसी और जानकारी देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी ही और भी अच्छी अच्छी जानकारी लेकर आते रहेंगे। अगर आपको किसी भी औषधि की आवश्यकता है तो आप हमसे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करके उसको मंगा भी सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।